Shit. इस शुक्रवार को क्या कर रहे हो? I have raised the price for the contracts. How much? 5 million. मैं जानता था सिकंदर. इवान मुख्तार कार्लोस सिकंदर. अमेरिकन डॉलर्स एकदम हरे और नए. Who's the person? Hey, we've got one breathing. Kabusha, लेबनान में CIA की चीफ इंस्ट्रक्टर. ये वही लड़की है जिसने तुम्हारे खिलाफ 2 घंटे लेक्चर दिया. इसकी जबान कुछ ज्यादा ही चलती है. Not to mess with God. And Sikandar. Who the hell is this Sikandar? Jose Nadi, Taksita, Ranbahadur Thapa. Good day, gentlemen. I am Ranbahadur Thapa,
CIA Station Chief, Kathmandu. My area of operation is counter-international terrorism, Asia-Pacific region. That there is my associate, Paramjeet Singh. Hello. And this here is Kabusha, CIA intelligence officer from Lebanon. She is specialized in counter-terrorist training. Kabusha ne Sikandar ko dekha hai. Sikandar ne Kabusha ko maarne ka contract liya hai. Maarne se pehle usne uski zuban kaat di. Phir usne us jagah ko bomb se uda diya. Kismat ki baat hai, Kabusha bach gayi. Aur ab hum iske zariye Sikandar tak pahunchenge. Sikandar ke baare mein ab kya batau? Sikandar ki koi bhi do description ek jaisi nahi. लेकिन फिर भी हमें उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिली है, बट विच इज वेरी वाइटल. जैसे कि वो दिन के उजाले में कभी बाहर नहीं निकलता. वो अपनी हर मीटिंग रात को बंद कमरे में या फिर किसी अंधेरी गली में करता है. अनदर वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट, सिकंदर कभी खड़ा नहीं रहता, वो हमेशा बैठा रहता है कोने में किसी कुर्सी पर या फिर इन अ डिमली लिट रेस्टोरेंट और देन इन अ पार्क्ड कार. कभी वो भारी चश्मे पहनता है तो कभी चश्मे पहनता ही नहीं. कभी उसके बाल लंबे होते हैं तो कभी अपने सारे बाल मुंडवा देता है. उसके बालों के रंग कभी काले तो कभी सफेद तो कभी लाल होते हैं. There's no telling what he can do. उसके अपने आदमी, which number about 500 of them, trained mercenaries, killers, assassins, उन्होंने भी सिकंदर को देखने का दावा कभी नहीं किया. I have a question. What all languages does he speak? Well, languages. Sikandar is fluent in English, Arabic, Japanese, Assamese, Tamil, French, and Nepalese. Yes, he's mastered all the dialects. मेरे ख्याल से अब सिकंदर के बारे में सभी data, सभी information fit बैठ रही है. Excuse me, ये किस data की बात कर रहे हैं आप? आपका इशारा किस तरफ है? जरा तफसीर से बताएंगे? Rear Admiral Kumar, this here is Operation Medusa, सिकंदर की file. कहते हैं सिकंदर हर किस्म के बॉम्ब एक्सप्लोजन्स में एक्सपर्ट है. उसका निशाना कभी चूकता नहीं. दैट्स व्हाई ही इज इवन मोर डेंजरस टू अस बिकॉज ही हैज एन असैसिन फॉर हायर, अ हाईली ट्रेन्ड किलर इन वाइड रेंजिंग मेथड्स ऑफ टेकिंग लाइव्स. उसके ऐसी एक्सपर्टीज की वजह से उसे वन मैन आर्मी करार दिया जाता है. हाईली मोटिवेटेड, प्रोफेशनल एंड रूथलेस. एक वक्त तो ऐसा लगने लगा जैसे हर खून के पीछे सिर्फ सिकंदर का हाथ हो. टोक्यो में एक खून, हांगकांग में एक कार ब्लास्ट, कलकत्ता में एक बैंक मैनेजर की हत्या. लेकिन इतने खून होने के बावजूद एक भी ऐसा आदमी नहीं मिला जो हमें सिकंदर तक ले जा सके. Shouldn't we be ashamed now that we have international organizations, the United Nations, that we're still not able to fight off international terrorism? Shouldn't we be ashamed of that? Shouldn't we put most frightening today is how organized the whole thing is becoming. The amount of discipline required to be able to outwit international and national security agencies is alarming. Every country, not our country, international country, actually. Because, you know, terrorism comes from... It's very, very easy, gentlemen, to sit on a table with eight people around you and a couple of files and to discuss how do we plan out to curb terrorism in India or internationally. Okay, our main objective should be to... So in mankind's civilization, we've not been able to fight back a few handful of terrorists. Our main objective should be to, you know... Yes, terrorism is not convenient. Out with somebody who's not in one place. We should reinstall the death penalty. They are resorted to always to apply ulterior motives. Hey, yo! Holland has no death penalty whatsoever. We have life sentence. Hey, yo! Years. Actually, we have only two people that are really imprisoned for life. And I think this should change. Drop your guns! Drop the guns. Do as he says. Param Sikandar!
History has taught the human race for millions of years has fought mediocrity. Mediocrity, yes, mediocrity. It's mediocres like you, who have brought the human civilization to a point of no return. The system must stop. This is the destiny of our times. And no one can deny it. What you think is terrorism is actually an act of mercy. Mercy to millions of innocents. Who are the feeble victims of international politics, of manipulation, of exploitation. And it must stop. You people must go. You must go. That is the will of God. And I, his humble messenger. You people must die. You must die. You people must die. You must die. Die. Operation Medusa was based on the concept of search and destroy. अगर आप इस फाइल में लिखी गई डिटेल्स पढ़ें तो आपको समझ जाएगा इस ऑपरेशन को खास तौर से दुश्मन के देश में फंक्शन करने के लिए डिजाइन किया गया था। वॉर के दौरान वॉलंटियर्स के कई टीम्स बनाए गए जिनका मकसद था दुश्मन के कम्युनिकेशन और सप्लाई लाइंस को डिस्ट्रॉय करना। You see, it was a war. Within a war. इन टीम के मेंबर्स में कई आर्मी नेवी और इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स थे और कई तो भागे हुए कातिल भी थे ऐसे लोग जो गन्स नारकोटिक्स डायमंड्स और गोल्ड में डील करते थे और सिकंदर ऑपरेशन मेड्यूसा में इन सब का लीडर था कई दुश्मन के कैंप्स को उसने अकेले ही तहस नहस कर दिया कई लोगों ने मेड्यूसा से करोड़ों रुपए चुराए सिकंदर उनमें से एक था उसका मोडस ऑपरेंडी वही है जो मेड्यूसा के ट्रेनिंग के दौरान हमने डेवलप किया था वेल आई डोंट अंडरस्टैंड वन थिंग इफ वी हैव आइडेंटिफाइड सिकंदर टू दैट एक्सटेंट देन व्हाई आर वी अनेबल टू अरेस्ट हिम आई अंडरस्टैंड हमने सारी इंफॉर्मेशन गैदर की है हमने सारा डेटा गैदर किया है एंड वी आर स्टडीइंग इट लेकिन इतना स्टडी करने के बावजूद कहीं कोई लीड नहीं मिल पाया यू सी जेंटलमैन We don't train assassins. मगर कहीं एक ऐसा assassin है जिसे हमने train किया है और अब हम उसे ढूंढ नहीं पा रहे सिकंदर आज के modern human history का सबसे खतरनाक terrorist है And we have to find him.
मैं ये असाइनमेंट अपने पर्सनल कैपेसिटी में लेता हूँ, तो आपको सबसे पहले ये बता दूँ कि हमें और देशों के खुफिया एजेंसीज के चीफ्स और डिफेंस चीफ्स को अपने कॉन्फिडेंस में लेना होगा, क्योंकि हमें उनकी मदद चाहिए इंफॉर्मेशन गैदरिंग के लिए, खासतौर से सिकंदर जैसे टेररिस्ट के लिए। नोनी, ओ माय बेबी, यस, किस किस किस। कबूशा, ये है मेरी बेटी पिंकी। पिंकी, ये है कबूशा, आंटी को किस करो। तेहरान में हुए एक बॉम्ब ब्लास्ट में इसकी माँ की मृत्यु हो गई। हाँ, इट्स बीन टफ फॉर हर। के छोरी, के खान छाओ? वो कोल्ड ड्रिंक खा दी ना, वो आइसक्रीम खा दी। आइसक्रीम? बेटा, यहाँ आइसक्रीम यहाँ नहीं मिलता। आइसक्रीम में तुम्हें बाद में मिलता। नहीं, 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 नहीं बाबा, आइसक्रीम नहीं, मैं तुम्हें बाद में दूंगा, अभी तुम जाकर खेलो, ज्यादा दूर नहीं। My dress. Excuse me. Look, I really. Hey, man, this is not done. I said I'm sorry, lady. Really gone mad at you. Happens, bro. Happens to the best of us. Nice day. Care for a cigar, bro? No, thank you. Ice cream? No ice cream for you, baby. Wow, what a nice jean. Hey, kid. Sweet kid, huh? Your kid, bro? Yes. Nice kid. Gotta go, bro. I don't know where the girl's gone. Gotta look for her. See you, bro. Have a good day. Yeah, sure. Pinky, how many times I've told you, you don't talk to strangers. Baba, sorry. Anyway, don't worry. Ah, there she is. जैसा कि मैं कह रहा था, ऑपरेशन हम पूरी तरह से सीक्रेट नहीं रख सकते, क्योंकि सिकंदर की मूवमेंट्स पर इंफॉर्मेशन, उसके ऑपरेशंस, उसे ढूंढ निकालने के लिए उन देशों के गवर्नमेंट से हमें संपर्क करना होगा। और मैंने भी एक प्लान तय किया है कि अगर सिकंदर से हमें बात हो। कौन? व्हाट आर यू ट्राइंग टू से? तुम कहना क्या चाहती हो? कहां जाए कबूशा?
my God! Hey, Bhagwan! Vicky! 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 No! से लगी आग बुझ रही थी, वही मेरे अंदर एक और आग भड़कने लगी। और उस दिन मैंने वचन लिया सिकंदर को खत्म करने का। उसी रात दो हफ्ते आधी रात के समय मछुआरों ने कुछ 25 गोलियों की आवाज सुनी और सुबह एक बेनाम आदमी गोवा के समुद्र किनारे पाया गया। उसको देख खून लग गया। नहीं मर गया नहीं, अरे उसके साथ चल रही है, साथ चल रहा है। अरे रात भर बीवी के साथ झगड़ा करके यहाँ पे भेड़ा पी के सोया है। अरे साथ चल रही है। अरे मैं बोल रहा हूँ तुम लोग इसको डॉक्टर के पास लेके जाओ। ठीक है काम करो, ठीक है काम करो। हाँ डॉक्टर गोंसाल्विस है ना, वो अपना बेवड़ा। हाँ बेवड़ा डॉक्टर, हाँ उसके पास उठा के ले जाओ। अरे आते रे, ए ए ए तांबे आते रे, याचा ए। डॉक्टर ये भी बोला वो भी बोला।
24. कौन हो तुम? एक दोस्त हूं मैं। दोस्त? हाँ, कैसी है तुम्हारी तबीयत? पता नहीं, थोड़ा वक्त लगेगा। रिलीव योरसेल्फ। सॉरी। कोई बात नहीं भाई, ये तो नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का फंक्शन है। मैं डॉक्टर हूं, तुम्हारा डॉक्टर। गोंजाल्विस नाम है मेरा। तुम्हारा क्या? मैंने पूछा तुम्हारा नाम क्या है। नाम? नाम? मेरा नाम क्या है? क्या है मेरा नाम?
पता नहीं। तुमसे कितनी बार कहा है कि थोड़ा वक्त लगेगा और तुम सुनते ही नहीं। जितना ज्यादा तुम इस चीज से लड़ोगे उतनी ज्यादा तकलीफ होगी। कैसे सहोगे तुम? तुम्हारी याददाश्त जा चुकी है लेकिन वो लौट सकती है अगर तुम मेरी बात मानो। तुमने शराब पी रखी है। तुम कोमा में थे बहुत लंबे समय के लिए। उस दौरान तुमने मुझसे 6 अलग अलग भाषाओं में बात की थी। इंग्लिश, तमिल, कश्मीरी, चाइनीज और एक वो कौन सी थी, अजीब से वर्ड्स थे, नेपाली। इससे ये पता लगता है कि तुम मल्टीलिंगुअल हो। यहाँ की कई जगहों पर जा चुके हो, एशिया, इंडिया, वहां पर कई डिफरेंट प्लेसेस पर तुम रहे हो। तुम्हारी आंखें गोल है, इसका मतलब कि तुम नेपाल या फार ईस्ट के नहीं हो सकते। कश्मीरी तुम लगते नहीं, असमीज भी नहीं। कहां के हो तुम? तुम नशे में हो। मैंने तुम्हारी जान बचाई है। मैं नशे में हूं या बेहोश क्या फर्क? ऐसी हालत को अमनीशिया कहते हैं, समझे? एक तरह का ज्योमेट्रिक पजल भी कह सकते हैं इसे। कैसी बात, कौन सी चीज तुम्हें कंफर्टेबल लगती है, इस बात का तुम्हें खुद ही पता लगाना है। एंड ऑलवेज रिमेंबर, इन क्राइसिस ऑलवेज रिएक्ट टू योर इंस्टिंक्ट्स, ऑलवेज। यही इंस्टिंक्ट जो है वो तुम्हें तुम्हारे मकसद तक ले जाएगा। क्राइसिस ऑलवेज रिएक्ट टू योर इंस्टिंक्ट, यही बात को। We'll be right back.
कौन हो तुम? नहीं कुछ नहीं। मेरे बारे में क्या जानते हो? मैं कुछ नहीं जानता। क्या जानते हो मेरे बारे में? मुझे कुछ नहीं पता। बोल बोल, वरना गोली मार दूंगा। मेरे बारे में क्या जानता है? बोल, मैं कुछ नहीं जानता। क्यों रोका तुमने मुझे? वो मुझे जानता था। He could have helped me. देखा, मैंने क्या कहा था? तुम बंदूक चलाना तो जानते ही हो, साथ ही साथ मार्शल आर्ट्स में भी तुम्हारी पकड़ बहुत अच्छी है। बिलीव मी, एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट यू हैव गॉट। आर्मी? तुम्हारा डेंटल वर्क ये बताता है कि तुम आर्मी में नहीं थे, और तुम्हारे पर की गई सर्जरी भी यही बताती है कि तुम आर्मी में नहीं थे। नो no. कौन हूं मैं? क्या हूं मैं? बेस्ट आंसर। शायद तुम्हारे सवाल का जवाब मेरे पास है।